प्रेम, कैबिन क्रू बनने के लिए हाइट और वेट क्यों इम्पोर्टेंट है? यस मैम। मान लो कि मेरा हाइट 153 सेंटीमीटर है और एयरक्राफ्ट के जो इक्विपमेंट्स रहने की जगह रहती है वो एक लेवल पे रहते हैं, तो उसको पहुंचने के लिए मेरे को थोड़ा दिक्कत होगा अगर मेरा हाइट छोटा होता तो इसलिए अगर मेरा हाइट थोड़ा ज्यादा होता तो लाइक 155 सेंटीमीटर तक रहता तो मैं उसको इजी से पहुंच सकती और किसी भी इमरजेंसी टाइम पे हम उसको एफिशिएंटली हैंडल कर सकते। और मैम वेट इसलिए इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि एयरक्राफ्ट की फ्यूल एफिशिएंसी पे वो इम्पैक्ट होता है।